राइट नाउ अगर आपके पॉकेट में 80,000 रुपीज़ है और आप एक पीसी बिल्ड करने का सोच रहे हो, पीसी बिल्ड नहीं एक्चुअली में आप एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने का सोच रहे हो, देन दिस वीडियो माइट हेल्प यू बिल्डिंग योर वेरी ओन गेमिंग पीसी। व्हाट्स अप गाइस, कुशाल यार, और आज के वीडियो में हम लोग एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं स्ट्रिक्टली अंडर 80,000 रुपीज़, जो कि आपको गेमिंग करा सकता है अल्ट्रा 1080p में एंड यू कैन गेट मोर देन 60 FPS इन एनी गेम। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं एंड लेट्स गेट द शो गोइंग। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि ये वाला वीडियो जो है मैंने इसको 3 पार्ट में सेपरेट किया है। पहले वाला पार्ट में यहाँ पे आपको सारा का सारा कंपोनेंट्स के बारे में बताऊंगा जो कि मैंने इस पीसी में यूज़ किया है और इसका प्राइस भी बताऊंगा उसी के साथ साथ। और दूसरा वाला पार्ट में हम लोग पीसी बिल्ड करने वाले हैं, एक्चुअल जो पीसी है टाइमलेस में बिल्ड करने वाले हैं। और तीसरा वाला पार्ट जहाँ पे हम लोग इस पीसी का एक छोटा सा गेमिंग बेंचमार्क करेंगे। तो ट्राई करना वीडियो को एंड तक दिखने का, क्योंकि एंड में मैं जो है थोड़ा बहुत गेमिंग बेंचमार्क दिखाने वाला हूँ और दिखाने वाले हो कि इस बिल्ड के साथ आप कैसे गेमिंग कर सकते हो। बट अगर आपको एक सेपरेट गेमिंग वीडियो चाहिए तो आप मुझे बता सकते हो कमेंट सेक्शन में, और अगर हम लोग इस वीडियो में 100 लाइक्स हिट करते हैं तो मैं एक सेपरेट गेमिंग वीडियो बना दूंगा। सुनाओ तो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो जरूर लाइक करना, कमेंट करके बताना कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे क्वालिटी कंटेंट्स के लिए। तो फिलहाल स्टार्ट करते हैं कंपोनेंट्स से जो कि मैंने इस पीसी में यूज़ किया है। तो शुरू करते हैं प्रोसेसर से। तो प्रोसेसर में मैंने परचेज किया यहाँ पे Ryzen 5 2600, जिसमें आपको 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स मिल जाता है विद अ क्लॉक ऑफ 3.9 GHz। और मैंने इस बार यहाँ पे इंटेल चूज़ नहीं किया क्योंकि यहाँ पे इंटेल का जो प्राइस है वैसे भी बहुत ज़्यादा है, मतलब AMD से थोड़ा बहुत ज़्यादा है। और वहाँ पे आपको कोर्स ठीक ठाक मिलता है, मतलब वहाँ पे भी आपको इस प्राइस रेंज में 6 कोर्स मिल जाएंगे। बट वहाँ पे जो है सिंगल कोर में ऐसा सिंगल थ्रेड मिलता है। तो Ryzen का जो सिंगल कोर में मल्टी थ्रेड मिलता है तो वो जो है आपको स्ट्रीमिंग में भी बहुत ही हेल्प करेगा। तो इसलिए इस बार मैंने Ryzen 5 का 2600 ले लिया है, क्योंकि ये जो है आपको स्ट्रीमिंग में भी बहुत हेल्प करेगा। और अगर आप कोई एडिटिंग का काम करते हो तो उस सिचुएशन में आपका ये जो Ryzen 5 का मल्टी थ्रेड्स है वो वहाँ पे आपको रेंडरिंग में ऐसे परफॉर्मेंस बूस्ट देगा। इसको आप चाहो तो ओवरक्लॉक भी कर सकते हो थोड़ा बहुत, अगर आप ऐसे एक अच्छा कूलिंग यूज़ करते हो तो वो भी एक ऐसे एडवांटेज सा हो जाता है। और इस प्रोसेसर का प्राइस मुझे पड़ गया 18,000 रुपीज़। तो आप अमेजोन में चेक कर सकते हो, अमेजोन में भी ये प्रोसेसर जो है 18,000 रुपीज़ का सेल होता है। और अगर आपको मतलब ऑफलाइन में थोड़ा बहुत कम प्राइस में मिल जाए तो आप वहाँ से भी ले सकते हो। अभी मदरबोर्ड की बात करते हैं। मदरबोर्ड में मैंने यहाँ पे चूज़ किया है गीगाबाइट का B450M मदरबोर्ड। हाँ, अब आप लोग पूछोगे कि मदरबोर्ड में मैंने ऐसे कंजूसी क्यों कर दिया, बट क्या कर सकते हैं। यहाँ पे बात क्या हो गया कि जो बंदा मेरे से पीसी बिल्ड करवा रहा था वो ये मदरबोर्ड पहले से ही परचेस कर लिया था, तो वहाँ पे अंडो करने का कुछ नहीं था। तो सिर्फ इसलिए इस बिल्ड में मैं यहाँ पे इस मदरबोर्ड को शामिल कर लिया। बट ये मदरबोर्ड 6,500 रुपीज़ के अंदर ऐसा कोई बुरा मदरबोर्ड भी नहीं है। इसमें आपको 2 PCI एक्सप्रेस स्लॉट मिलता है और उसके साथ साथ एक 8GB हेडर भी मिल जाता है, मतलब कि LGs को लगाने के लिए। तो काफ़ी अच्छा है। पीछे बहुत सारा ऐसे USB 3 पोर्ट्स मिल जाता है, वो भी काफ़ी बढ़िया बात है। और यहाँ पे इस प्राइस रेंज में मतलब कि इससे थोड़ा सा कम बजट में एक और मदरबोर्ड आता है आसूस की तरफ से जो कि A320M, वो भी आप ट्राई कर सकते हो। वो भी काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। बट वहाँ पे जो चिपसेट है वहाँ पे आपको थोड़ा सा कम मिलता है। यहाँ पे आपको B450 मिलता है, तो वहाँ पे A320M मिलता है। दोनों ही एम है, मतलब कि मिनी ATX है। तो अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है तो आप आसूस वाला ट्राई कर सकते हो। अगर आपका थोड़ा सा बजट ज़्यादा है तो गीगाबाइट वाला ट्राई कर सकते हो। अभी रैम की बात करते हैं। रैम में मैंने परचेस किया है कॉर्सेयर का LPX का 2 स्टिक्स 8GB करके, और इसका स्पीड है 3000 MHz और इसका प्राइस मुझे पड़ गया दोनों मिला के 8,000 रुपीज़। तो काफ़ी अच्छा एक डील है। अभी मतलब रैम का जो प्राइस है ऐसे बहुत ही ड्रॉप हो चुका है, ऐसे 800-900 रुपीज़ ऐसे ड्रॉप हो चुका है। तो मेरे हिसाब से अभी रैम परचेस करने का एक परफेक्ट ऐसे टाइम है। बाद में क्या पता वो फिर से बढ़ जाए। तो अगर आप एक पीसी बिल्ड करना चाहते हो फ्यूचर में तो अभी रैम लेकर रख दो, बाद में आप जो उसको पीसी बिल्ड में यूज़ कर सकते हो। और अभी बात करते हैं पावर सप्लाई के बारे में। तो पावर सप्लाई में मैंने यहाँ पे परचेस किया है कॉर्सेयर का VS650, जो कि बजट रेंज में काफ़ी अच्छा पावर सप्लाई है। मतलब ये आपको लगभग 4,500 रुपीज़ का मिल जाएगा अमेजोन में, या फिर ऑफलाइन परचेस करते हो तो वहाँ से भी मिल जाएगा। और ये वाला जो मॉडल है ऐसे न्यूअर मॉडल है कॉर्सेयर का, आप देख ही सकते हो। इसका डिज़ाइन जो है थोड़ा बहुत अलग है पहले वाला डिज़ाइन से। और मेरे हिसाब से इस बिल्ड में मैंने जितना सारे कंपोनेंट्स यूज़ किया है उसको यह पावर सप्लाई इजीली हैंडल कर सकता है। बट अगर आप थोड़ा बहुत ऐसे फ्यूचर प्रूफ रहना चाहते हो तो यहाँ पे आप 750 वाट का पावर सप्लाई भी ट्राई कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने इस बिल्ड में 650 वाट का SMP चूज़ किया है, क्योंकि ये जो है हमारे सारे के सारे कंपोनेंट्स को रन करने के लिए इनफ है। अभी ग्राफिक कार्ड की बात करते हैं। ग्राफिक कार्ड आप मेरा थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे कि मैंने कौन सा वाला ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है। बट फिर भी मैं एक बार और डिटेल में बता देता हूँ कि मैंने यहाँ पे यूज़ किया है Zotac का एम्प एडिशन वाला RTX 2060
जो कि मुझे पड़ गया अराउंड 35,000 रुपीज़। यहाँ पे एक और वेरिएंट था ट्विन फैन वाला एडिशन, और ट्विन फैन एडिशन और एम्प एडिशन के बीच में ऐसे सिर्फ 1,000 रुपये का मतलब ऐसे डिफरेंस है, तो मैंने यहाँ पे एम्प एडिशन वाला चूज़ किया है। मैंने यहाँ पे RTX इसलिए चूज़ किया है क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ ये जो एक 80,000 का बिल्ड है, और RTX 2060 जो है आराम से फिट हो जाता है 80,000 रुपीज़ का बिल्ड में। और यहाँ पे मैंने RTX 2060 इसलिए चूज़ किया क्योंकि यहाँ पे जो है आपको रे ट्रेसिंग मिलता है, फिर ऐसे नया वाला आर्किटेक्चर मिलता है, तो आपको गेमिंग में बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। और वैसे ही फिलहाल RTX का एक अलग ही क्रेज़ है, और मैं भी इसको मतलब ऐसे एक बार एक्सपीरियंस करना चाहता था कि RTX में गेम खेलने में ऐसे कैसा मज़ा आता है। अभी स्टोरेज डिवाइसेस की बात करते हैं। यहाँ पे मैंने हार्ड डिस्क में परचेस किया WD का 2TB ब्लू एडिशन, जो कि मुझे पड़ गया 4,500 रुपीज़ ऑलमोस्ट। और यहाँ पे अगर आप पूछते हो कि यहाँ पे मैंने ब्लैक एडिशन या फिर ऐसे जो पर्पल वाला एडिशन वो मैंने चूज़ क्यों नहीं किया है, तो यहाँ पे मेरा एक ही जगह है, वो ये कि वो जो मतलब पर्पल एडिशन या फिर रेड एडिशन जो भी होता है, तो वो जो है ब्लू एडिशन से मतलब ऐसे बहुत ज़्यादा महंगा होता है, ठीक है। और मेरे हिसाब से उतना मैं सेम कैपेसिटी का हार्ड डिस्क परचेस करने से अच्छा मैं एक और SSD ले लूँ तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ पे 2TB जो है एनफ हो सकता है आपके गेम्स को स्टोर करने के लिए, या फिर दूसरा डेटा फाइल या फिर वीडियो फाइल को स्टोर करने के लिए 2TB जो है एनफ है फिलहाल के लिए। अभी बात करते हैं SSD के बारे में। तो SSD में मैंने यहाँ पे चूज़ किया है WD का M.2 जो ग्रीन वाला SSD होता है, जो M.2 होता है ग्रीन वाला, तो यहाँ पे मैंने वो वाला चूज़ किया है। और यहाँ पे मैंने इस बार SSD इसलिए नहीं लिया क्योंकि SSD जो है मतलब M.2 से थोड़ा बहुत स्लो होता है, और M.2 SSD से थोड़ा बहुत फास्ट होता है, ठीक है। और वैसे भी हमारा मदरबोर्ड में ऐसे ही एक M.2 स्लॉट पड़ा हुआ है, तो अगर आप M.2 उसमें लगाओगे नहीं तो ऐसे ही मतलब पड़ा रहेगा ज़िंदगी भर, उसका क्या फ़ायदा है। तो इसलिए मैंने इस बिल्ड के लिए WD का ग्रीन एडिशन वाला M.2 शामिल कर लिया है 240 GB का, जो कि मुझे पड़ गया 2,700 रुपीज़ अमेजोन से। पहले तो ये 3,200 3,300 का बिकता था, बट अभी जो है प्राइस ड्रॉप हो चुका है, और फिलहाल ये आपको मिल सकता है 2,700 रुपीज़ में। अभी यहाँ पे लास्ट बात करते हैं CPU केस के बारे में। तो यहाँ पे CPU केस मैंने परचेस किया है एंटेक का DF500 RGB, जिसका मुझे प्राइस पड़ गया 4,500 रुपीज़ अमेजोन से। और इस प्राइस में ये जो है काफ़ी अच्छा CPU केस है। इसमें आपको सामने की तरफ 3 RGB फैंस प्री इंस्टॉल मिल जाता है, और ये वाला केस जो है काफ़ी ह्यूज है, और केबल मैनेजमेंट जो है इसका मुझे काफ़ी पसंद आया। इसमें आपको केबल मैनेजमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा जगह दे रखा है, और अगर आप चाहो तो इस केस के साथ आप मतलब केबल मैनेजमेंट के लिए हार्ड डिस्क वाला जो ट्रे है नीचे उसका हटा के थोड़ा बहुत ऐसे साइड में कर सकते हो, तो आपको जो है केबल मैनेजमेंट के लिए और ज़्यादा जगह मिल जाएगा। तो फिलहाल मैं आपको सारा का सारा पार्ट्स के बारे में बता दिया है। तो अभी चलो एक्चुअल PC बिल्ड देख लेते हैं टाइम लैप्स में। सबसे पहले हम लोग PSU को जो है अपने कैबिनेट में लगाएंगे, उसके बाद मदरबोर्ड में जो है अपना प्रोसेसर को लगाएंगे, ऐसे हीटसिंक को लगाएंगे, और फिर उस मदरबोर्ड को ऐसे कैबिनेट में फिट करेंगे, और फिर दूसरा वाला जो केबल मैनेजमेंट का काम होता है वो सारा करेंगे। तो फिलहाल के लिए चलो फटाफट से देख लेते हैं वो टाइम लैप्स, और PC बिल्ड भी देख लेते हैं। एक्चुअली PC बिल्ड का टाइम लैप्स है, और वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना गाइस, लास्ट में जो है थोड़ा बहुत बेंचमार्क दिखाने वाला हो, जैसे मैंने पहले भी बता चुका हूँ। तो अगर आप बेंचमार्किंग देखना चाहते हो तो वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा। 2-3 गेम्स ट्राई किया है, और बाकी सारे गेम्स मैं एक पर्टिकुलर वीडियो में इंक्लूड कर दूंगा, उसके लिए आपको वीडियो को लाइक करना पड़ेगा। एंड नाउ देन लेट्स गेट स्टार्टेड विद द PC बिल्ड टाइम लैप्स। That booty, shake it for me. Don't move that booty, shake it for me. Don't move that booty, shake it for me. Don't move that booty, shake it for me.
जैसे कि आप देख सकते हो हमारा पीसी जो है ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, ऑलमोस्ट क्या पूरा का पूरा रेडी हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने केबल मैनेजमेंट भी काफ़ी सही तरीके से करा है। यहाँ पे आपको बहुत ही कम केबल देखने को मिल रहा है, जितना आपको दिखना चाहिए वो इतना ही दिख रहा है। और ये जो पूरा का पूरा ऐसे क्लीन लग रहा है। यहाँ पे अगर आप मुझसे पूछते हो कि मैंने इतना सारा मतलब RGB फैंस क्यों नहीं लगाया, बाकी सारा कंपोनेंट्स मतलब RGB क्यों नहीं लगाया, तो आंसर सिंपल है। 80,000 रुपीज़ में आपको लुक्स चाहिए या फिर परफॉर्मेंस, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर आपको लुक्स चाहिए तो आप इतना सारा RGB फैंस के साथ जा सकते हो। अगर आपको परफॉर्मेंस चाहिए तो पहले आप पीसी बिल्ड कर लो, बाद में आप RGB फैंस को आराम से लगा सकते हो, है ना। तो फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे लुक्स पे ध्यान नहीं दिया उतना, जितना मतलब केबिनेट के साथ आता है उतना में ही काम चला दिया है। बट बाद में जाकर अगर मतलब पैसे वैसा हो जाता है तो यहाँ पे बाद में RGB फैंस लगा दूंगा और आपको शायद से एक और वीडियो देखने को मिल जाएगा। वो बात की बात है। फिलहाल के लिए हम लोग इसमें थोड़ा बहुत गेम टेस्ट करने वाले हैं और आपको ऐसे दिखाने वाले कि अगर आप RTX में गेमिंग करते हो तो ऐसे मतलब कितना FPS देता है और रे ट्रेसिंग वगैरह वगैरह आप देख सकते हो यहाँ पे। एंड नाउ देन लेट्स गेट स्टार्टेड विद द गेमिंग बेंचमार्क। Move that booty, shake it for me. Booty. Booty. Girl, move that booty, shake it for me. Booty. Booty. एंड दैट वाज द पीसी बिल्ड गाइस। आपने देखा कि मतलब ऑलमोस्ट सारे के सारे गेम्स में जो है ये 60+ FPS मेंटेन कर रहा था। बहुत कम ही गेम था जिसमें आपको मतलब 60 FPS से कम देखने को मिला है। और यहाँ पे मैं सारे के सारे गेम्स जो है अल्ट्रा प्रीसेट में ऐसे 1080p में ट्राई किया है। और यहाँ पे मैंने अल्ट्रा से भी मतलब ऐसे ज़्यादा में ट्राई किया है, क्योंकि कुछ गेम्स में ऐसे अल्ट्रा में भी सारा का सारा जो सेटिंग्स होता है वो मैक्स आउट नहीं होता है, आपको वो कस्टम में करके ऐसे मैक्स आउट करना पड़ता है। तो मैंने वो भी किया है, मतलब कि जो SMA FX वगैरह देना पड़ता है वो सारा भी मैंने दे के रखा है। तो आप देख ही सकते हो RTX 26 के साथ Ryzen 5 2600 काफ़ी अच्छा FPS देता है सारे के सारे गेम्स में। और ये प्रोसेसर में जितना सारा कोर्स है ना वो मतलब ऐसे सारे के सारे गेम्स में यूज़ नहीं होता है, ऐसे आपका 50% प्रोसेसर यूज़ होता है, 50% ऐसे ही पड़ा रहता है। तो आप वो 50% यूजर्स को जो है स्ट्रीमिंग में लगा सकते हो, तो मतलब ऐसे इसमें स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो, काफ़ी बढ़िया बात होगा। एंड इतना ही था आज के वीडियो के लिए गाइस। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे क्वालिटी कंटेंट्स के लिए। एंड आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वन।